बर्तमान आंचलिक जलवायु केन्द्र पक्षर पाणीपाग जनित एक विशेष सूचना सामना को आसी तेज बर्तमान जो सूचना मिली आसंता 11 तारिख राज्य में पुणी थे वर्षार प्रभाव वृद्धि पाइब बोली पाणीपाग विभाग तरफ सूचना मिली। आसंता 13 ରୁ 14 तारिख बेलू केन्द्रीय तथा उत्तर पूर्व बंगोपसागर एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होगार संभावना रही। यार मात्राधिक प्रभाव दक्षिण ओडिशार अधिक पड़े बोली आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर आकलन कर प्रभाव में आसंता 11 तारिख राज्य में पुणी थे वर्षार प्रभाव वृद्धि पाइब बोली सूचना मिली। आज राज्य में प्रबल अति प्रबल वर्षा और बिजुली घड़घड़ी को दृष्टि रखी 7टी जिला को येलो अलर्ट जारी कर आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र केउं जिला को केते मात्रा विपद रही ताने संपूर्ण अपडेट जानिबा किंतु ता पूर्व वीडियो गोटे लाइक करंतु सांग माने सहित वीडियो टी बहु मात्रा शेयर करंतु। आपण माने जदि हम चैनल पर नुआ प्रथम थर पई हम वीडियो को देखुदिबे ताहले एबे हम चैनल को सब्सक्राइब करी पाखर आसुवा बेल आइकन दबे ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर रखिबे जहा द्वारा जेबे भी जे कोनोसी न्यूज रिलेटेड लेटेस्ट पाणीपाग सठिक सूचना आपण माने हम चैनल माध्यम रे सर्वप्रथम पाई परिबे। तेबे चलंतु लेट न करी वर्तमान खबर उपरे नजर पकेबा। तेज बर्तमान जो सूचना मिली आसंता 11 तारिख राज्य में पुणी थे वर्षार प्रभाव वृद्धि पाइब बोली पाणीपाग विभाग तरफ सूचना मिली। आसंता 13 ରୁ 14 तारिख बेलू केन्द्रीय तथा उत्तर बंगोपसागर एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होगार संभावना रही। यार मात्राधिक प्रभाव दक्षिण ओडिशार अधिक पड़े बोली पाणीपाग केन्द्र पक्षर सूचना मिली। तेज आज प्रबल अति प्रबल वर्षा और बिजुली घड़घड़ी को दृष्टि रखी 7टी जिला को येलो अलर्ट जारी कर आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र। तेज आज कोरापुट मालकानगिरी नवरंगपुर रायगड़ा गजपति बालेश्वर मयूरभंज केन्दुझर और सुंदरगढ़ जिला को प्रबल अति प्रबल वर्षा और बिजुली घड़घड़ी संभावना रही। सब जिले में गोटे कि 2ଟି स्थान में 30 ରୁ 40 किलोमीटर बेगर पवन बहिबार संभावना रही। आहरी 4 दिन पर्यंत राज्य में प्रबल अति प्रबल वर्षा नहीं सतर्क जारी होता आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर सूचना मिली। अपर पक्षर आसंता 13 तारिख राज्य में वर्षार परिमाण ह्रास पाइब। 13 तारिख नुआपड़ा और नवरंगपुर जिला व्यतीत बाकी सबुठी पाग मुख्यतः सुखिला रही सूचना मिली।